हेलो गाइस, हम आ चुके हैं महाकुंभ और यहाँ जो हमारे एचआर हेड है, मीडिया के जो एचआर हेड है वो चटाई चटाई बेच रहे हैं। कितने का है सर? ये 50 रुपए चटाई है। 50 रुपए है। ये पहले अपना मुंह सही से बनाइए। नहीं, ये चटाई आपको बिछा के देने का काम है। बिल्कुल एकदम चटाई बेचने वाले लग रहे हैं। आप आगे खड़े हो जाइए। हाँ जी, दीजिए हम लोग का। आइए मैडम, आप लोग आइए, आइए आप लोग आइए। अब मेरे सर ये दिख रहा है।